वीडियो हम आपको लाइव दिखा रहे हैं। ये हमारे पास लगे हुए हैं, ये नीम का है, ये सुख चैन, ये देखो, ये अंजीर, और उसके अलावा ये द्रेक का पौधा। और आगे आपको दिखाते हैं ये बेरजेस, ये देखो नीम सफ़ेदा। और उसके अलावा ये देखो नीचे भी हम ये हम आपको दिखा रहे हैं। ये गुलाब लगी हुई है, ये नीम है, ये सुख चैन। ये देखो आगे भी आपको दिखाते हैं, ये देखो ये एलोवेरा के ये पौधे हैं। ये देखो ये कचनाल, ये द्रेक, ये हम आपको दिखा रहे हैं। ये हमारे पास कुछ लगे हुए हैं पौधे। ये हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखो ये गुलाब के पौधे हमने लगाए हुए थे। ये देखो ये आम के हमने पौधे लगाए हुए हैं। ये फरम है, ये साथ, ये भी देखो दूसरे पौधे लगे हुए हैं। ये यूफोरबिया, जैसे चांदनी का भी ठहरा है। ये ड्रेसिनिया, ये लेमन ग्रास, कचनाल, ये कचनाल सुहाजना। ये हम आपको दिखा रहे हैं, ये है रेड खलीफा, ये ड्रेसिनिया लगा भाई।